पिंकी मिली, इसे रखो। अरे भी है क्या? अरे दो सीपियाँ मिली, देखो कितनी बड़ी बड़ी है। अरे रिया जल्दी रखो ना, दादाजी बुला रहे ऊपर है। रिया पिंकी जल्दी पकड़ के निकलो। हाँ दादाजी, टोकरी भरी गई, अब निकल रहे हम लोग। दादाजी आज बहुत सीपियाँ हमने पकड़ी। अरे एक और मिल गई मुझे। लो रिया जल्दी रखो। रिया जल्दी चले, अभी इसे बनाना भी हमें। हाँ जल्दी चलो, अभी घर पे तुम लोगों को बहुत काम करना है। नहर के पास धो लो तुम लोग। हाँ दादाजी, बाल्टी दीजिए, इसे धो देते हम लोग। दादाजी आज इसे धोकर अच्छी तरह हम लोग बनाएंगे। रिया देखो, छलक कर गिर ना जाना। पिंकी चलो पहले पैरों की मिट्टी धो लेते हैं। चलो जल्दी धो इसे हम लोग। रिया इसे अच्छे से धोना